Hi guys, I hope you're all doing great and only a few days are left before the CA exams. I think so. All the best from my side, whoever is nervous about the exams. And I will be discussing here certain mistakes that you should be avoiding and certain mistakes that you should be avoiding after clearing CA. And I will also discuss that what are the mistakes generally I've seen. I have 6 years of experience. I've seen people make do. Okay. And my content always has been that I'm guiding somebody as my small brother. So my content is not something that I have to purposely sell something. Okay. Some courses, I don't believe in that. So certain things I, if you follow my content, okay, I've been very honest throughout my journey and especially when guiding somebody. Okay. So certain, I would say certain mistakes that you should avoid and certain things that you should be very, you should know about it. That's a myth that, people don't tell you. Okay. And because of which you end up doing a lot of irrelevant courses. Okay. So I'm keeping a Word file so that you can get the benefit, and I will be telling about my program as well. Okay. So certain things that you should know, and I would request you that please see this video till the end, because why I'm telling you this is that, okay, you will end up doing a lot of courses, and later on the basis of a brand name or seeing a personal brand of somebody or just on the basis of marketing, and you might be wasting a lot of money. Okay. First thing. So that way, and time as well. Money will be wasted, time will be wasted, and lot of things will be wasted. Okay. So that's why I would say please see the video till the end. I will be telling you what are the mistakes generally I have made, or many people have made, many seniors have made. And if anybody is a CA experienced guy, if he's seeing my content and if there is, you find the originality in the content, please, I would request you to please like it and share if they are juniors, okay, who will not make these mistakes, okay? So whatever I am remembering, I will be telling you, okay, what are the mistakes which you should be avoiding very nicely, okay? Which I'm getting normally these queries I generally ask. Okay. So I'm just making it. Okay. Mistakes. Let's make it a little bigger. Okay. Okay. So what are the mistakes which a CA fresher generally should avoid? Okay. Generally should avoid. I'm making it just now in front of you. Should avoid, no PPT, nothing. I'm being very honest. But the mistake you should avoid, okay? Now, I am a first attempt. I am not a first attempt. I cleared in second attempt. And what are the mistakes we generally, CA fresher generally do, okay? Which I have seen, okay? Now, they focus on hope, okay? And dreams, and rather than understanding the ground reality. Other than understanding the ground reality, this is a very, very important thing, I feel, okay? Now, what are the mistakes that dreams that you will be seeing? The dreams could be of a investment banking profile, or a management consulting, or private equity profile. So the dreams could be of investment banking or a management consulting or a private equity profile. Okay, just a second. So the dreams could be investment banking or a management consulting or private equity profile. Now, many people will say you, and many courses are made. I'll not name the names, okay? Consulting profiles and this. Now, these are generally made for the rank holders. This will, many people will not realize this later on, but this is generally made for the rank holders, and there are criteria which you have to understand. This is made for the rank. I'm writing in bold so that you don't miss this. This is for rank holders, big four or big six articleship, okay, and college.
a renowned college. Renowned college is very much required. A renowned college like a SRCC or a Narsee Munji, that type of college is very, very important. If you don't have these things, okay, if you don't have these things and you are coming from like a, you have a first attempt, okay, but the article CV is not good, you've done your first attempt and from a top 20 CA firm you have done, okay, and you want to get into, and you have not done a very good college, okay, you have done a college, a very small college, up a college acha nahi hai, there is very less chances for you actually to get into any of this domain, especially management consulting, private equity, there is no chance to get into. But the courses will be sold to you in the hope that you can get out here, and these courses might be sold to you by the rank holders or somebody. So please don't get into this trap. I myself, okay, I'm a first attempt, I've purchased around 25,000 30,000 rupees courses when I was a CA fresher, and very expensive courses I have purchased myself. I've seen many people doing these mistakes in the hope of getting into these domains. Now there is you can get into investment banking, but in a boutique bank, and the boutique banks generally generally pay a very low amount, okay, 5 to 8 lakh rupees only. Okay, so this is what, okay, now there will be exceptions. I'm not saying that, but that only 1% of the people might sail through, but you cannot take decisions on the basis of this. If somebody is selling you a hope that you can get into this domain, now you can get into this domain, this type of domains, okay, like this, okay, just after qualifying CA, do a financial modeling course or this course or that course or consulting course, you do some internship projects. I don't know the word, okay, but it can be, it called, it's technically a scam, because you have to be selling a reality that it is not possible to get into these courses. Okay, it's not possible to get into this profile because the company requires rank holder, big four articleship or renowned college. So jaldi aapko certificate kuch bhi mil jaye, it is not possible out here. And actually what is the problem, the students also, student ko bhi ye sab ko, honestly bata rahe hai, even the students, if I'm not wrong, okay, CA freshers, they are interested into this profile because only of the salary factor only. Wo logo 18 20 lakh rupaye salary dikhta hai, but ye nahi dikhai deta hai ki wo salary ke liye aapko 14 se 15 ghanta bhi kaam karwaya jayega. Right, and upar se upar mein aapka firing rate bhi increase hoga, because aapko itna rupya agar koi de raha hai, they are giving you 15 lakh to 20 lakh rupees, then definitely the responsibility will be high, your margin of error is low, so that things are not seen by people. The first mistake that you should not be doing is this, okay, that don't just focus on hope and dream, but understand the ground reality, jobs kahan par hai market mein, which is not seen by many CA fresher. Number one is this, okay. I think number two, if you like this point, please like it, because this is, nobody will tell you, they will tell you can get into consulting, M&A tax like this, but it is not that easy to get into this profile. So do you understand the reality? At least in this current market where we are standing right now, when there is a recession and booms and all things are going on, it is not that easy to get into this profile, okay? You can get into a financial due diligence profile, but only after getting into a stat audit domain. And there also, you will not find too many vacancies. Got my point? So I am quite, I think if you like this point, and if somebody is an experienced CA, or mera point, agar aapko thoda sa bhi wo lag raha hai, aap apna koi bhi peers, jo apka senior hai, usse aap confirm kariye, if I am wrong about it. It is not that easy to get out here. Many students have invested 1500, 20,000, 25,000 in doing XYZ course to get into this domain, 6,000 rupees course, but they have not, I don't know how many of them have actually get into a top tier investment bank or a management consulting or a private equity domain. Number two, okay. Number two, the big mistake, which every CA will do is this, okay. That is, okay, focus only on the niche, only on a specific niche, okay, rather than preparing for
all domains, and that is a big mistake they're doing. Now see, you might be interested in an M&A tax season, you might be interested in FDD profile, you might be interested in transfer pricing, you might be interested in audit, you might be interested in GST, okay? Now please understand Indian job market, where there are 25,000 chartered accountants, 20 to 25,000 chartered accountants are qualifying every year. The vacancies might not be that much. The vacancies might be maybe 20-30%, okay? And one more mistake people don't know, that after qualifying CA, the first 2 months of the after CA are the most important months, okay? Where there are job vacancies in the market. After which the vacancy slowly and steadily dries up very quickly. ओके okay, तो हमेशा आपका जो पहला एक दो महीना रहता है उसमें ही आप देखेंगे कि वैकेंसीज आपको ज्यादा करके अधिकतर देखा गया है कि इन दैट फर्स्ट टू मंथ्स ऑफ योर आफ्टर सीए एग्जाम्स ओके देयर विल बी वैकेंसीज इफ यू नॉट प्रिपेयर्ड दैट टाइम फॉर द वैकेंसीज एंड इफ यू नॉट प्रिपेयर्ड वेल देन योर टाइम इज लॉस्ट अ बिग टाइम इज लॉस्ट ऑल्सो इफ यू गेट रिजेक्टेड इन वन कंपनी इवन इफ यू चेंज योर ईमेल आई डी I am not sure how much it will help you out. So that is also very, very important. Number three mistake, okay. Sending CV to multiple persons, okay, for referral in same company. I think this can be a mistake in same company, and that person just refers your CV, and that person refers CV but does not CV or does not tell you your mistakes in CV. Okay, now what happens? Okay, जैसे आप CA बनोगे तो this is a mistake which everybody does. आपका CV अच्छा नहीं बना के रखा है और आपने उसको you have just asked your friend to refer you in a Deloitte or KPMG wherever you want. Okay, and that person referred you. अब वो person is not a CV expert. आपने 100 रुपया में अपना सीवी रिव्यू करवा लिया कहीं से, 50-100 रुपया में आजकल हर कोई इनकम अर्न करने के लिए सीवी मेंटर है, तो दे आर जस्ट रिव्यूइंग देयर सीवी और आपने अपना सीवी दे दिया, वो रेफर कर दिया. अब आपका सीवी अगर क्राइटेरिया में फिट नहीं हो रहा है उधर में, यू विल नॉट गेट कॉल. अब बिकॉज उसने आपका रेफर कर दिया, अब आप डबल बार रेफर नहीं करा सकते हो. तो जस्ट नॉट रिव्यूइंग योर सीवी फ्रॉम द राइट पीपल, फ्रॉम द एक्सपर्ट मेंटर जिसका नॉलेज है, वो आपका बहुत बड़ा नुकसान कर सकता है. तो दिस इज अनदर बिग मिस्टेक. एंड किससे रेफर करा रहे हो बहुत मायने देता है. अगर आप आर्टिकल से रेफर करा रहे हो या पीयर से रेफर करा रहे हो, तो ही डज नॉट हैव दैट मच ऑफ पावर टू टेल टू एचआर प्लीज प्लीज माय फ्रेंड पुश, ही कैन पुश योर सीवी. तो ये भी आपका एक नुकसान हो सकता है. आई हैव सीन मेनी पीपल मेक दिस मिस्टेक, इसलिए उसका कॉल नहीं आता है. सो आई थिंक सो यू शुड अवॉइड दिस मिस्टेक. अगर मेरा पॉइंट आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज डू लाइक द प्रेस बटन. Okay, number four. Okay, I will say number four is LinkedIn. Okay, now I would say this point nobody has told you, but LinkedIn ko there's too much importance is given to only LinkedIn nowadays. So too much importance is given only on LinkedIn, whereas the most important platform is naukri.com. ठीक है, तो जो अग्री करता है ये बात को देखिएगा कि लिंक्डइन में ज्यादा करके आदमी को लगता है कि लिंक्डइन से ही आपको जॉब मिल जाएगा, और लिंक्डइन में आप किसी को मैसेज करोगे तो आपका रिप्लाई करके आपको रेफर करेगा और आपका कॉल आ जाएगा. मोस्ट ऑफ द टाइम्स ऐसे होता नहीं है, राइट? लिंक्डइन अकाउंट आपके पास होना चाहिए, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, बट द मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म जहां से आपका कॉल आएगा वो है naukri.com. मोस्ट ऑफ द टाइम देखिएगा naukri.com से ही कॉल आता होगा. इवन आपका एक्सपीरियंस चार्टर्ड अकाउंटेंट अपना सीनियर्स को पूछिए, वो आपको बताएगा naukri.com से जनरली कॉल आएगा. लिंक्डइन से कॉल आना इट्स नॉट पॉसिबल unless you have a very good amount of followers, 30-40,000 followers. आपने किसी को मैसेज, आपने रेफर किया, सीवी दिया किसी को और उसने आपको रेफर कर दिया, तो लिंक्डइन से मेरे को तो नहीं लगता आपको कितना बेनिफिट होगा. आप जनरली अभी सीए फाइनलिस्ट के स्टूडेंट हो, यूर इन सीए फाइनल स्टूडेंट, यू डोंट हैव मच कनेक्शंस इन लिंक्डइन. बिना जान पहचान कोई किसी को रेफर नहीं करता है. This is the harsh reality. Please understand this. Even if they refer you, then why they are interested in you to push your CV? वास्तव आई एम टेलिंग यू द हार्ड ट्रूथ. इवन योर आपका जो इवन योर ओन क्लोज रिलेशंस और क्लोज फ्रेंड माइट नॉट बी विलिंग टू रेफर योर सीवी.
And I'm being very honest with you. In some cases they might, but in most of the cases, it's not necessary कि आपका जो close relation भी होगा वो भी refer करना चाहेगा. He might give excuse that there is no vacancy in the firm, I am busy or something like that, I am out of town. But that's the thing. तो LinkedIn के ऊपर dependency खाली नहीं होना चाहिए. LinkedIn का account होना बहुत जरूरी है. I'm not saying you should not have LinkedIn account. LinkedIn के ऊपर dependency, LinkedIn के ऊपर 6 घंटा से 8 घंटा waste करना. एंड उससे क्या होता है, आप लिंक्डइन में ज्यादा टाइम इन्वेस्ट करते हो तो आप देखते हो कि सब आधा से ज्यादा लोग सक्सेसफुल आपसे ज्यादा है, तो दैट किल्स योर प्रोडक्टिविटी ऑल्सो. तो लिंक्डइन कैन क्रिएट अ इंस्टेड ऑफ क्रिएटिंग अ गुड प्लेटफॉर्म एंड यू फॉलो अननेसेसरी क्रिएटर्स ऑल्सो इन लिंक्डइन विच इज डज नॉट मेक सेंस टू यू. बिकॉज लिंक्डइन में आजकल आप अगर पोस्ट देखोगे तो ज्यादा करके इट्स अ बेसिकली नॉट अ जॉब सर्च प्लेटफॉर्म. इफ यू सी few creators are really creating a job vacancy post or interview related content, but most of the creators in LinkedIn, they are not concerned with sharing job vacancies or interview related content or anything, okay, of the kind that LinkedIn, the job seeker will really need. LinkedIn is basically a combination of Instagram, Twitter type of post where nothing is done much. And one more mistake, I think so, I feel so, everybody does, okay. LinkedIn में भोजन, जब सी ए फाइनल का स्टूडेंट होता है उसको कोई बोल देता है कि LinkedIn में अग्रेसिवली आपको पोस्ट डालना बहुत जरूरी है. आई थिंक सो, आपके पास ज्ञान होना बहुत जरूरी है राइट नाउ. आपका ये दिस इज द टाइम टू बिल्ड योर नॉलेज रैदर देन आपको जो ऑलरेडी जो कुछ आता है वही आप ज्ञान देते रहो LinkedIn में. And that is wasting your time, I think so. I always feel कि आपको एक अच्छा professional account बनाना जरूरी है LinkedIn में. पर अननेसेसरी आपको इन्फ्लुएंसर बनना, इट्स नॉट नेसेसरी अनलेस एंड अंटिल आपका आपका वो है, क्या बोलते हैं, योर लॉन्ग टर्म विजन इज टू बिकम एन इन्फ्लुएंसर, देन इट्स अनदर इशू. बट अननेसेसरी राइटिंग पोस्ट इन लिंक्डइन, अननेसेसरी पुटिंग फोटोज इन लिंक्डइन, आई एम टेलिंग यू, आप जब आपका जब जॉब लगेगा, व्हेन यू विल गेट अ जॉब, आप ज्यादा करके आप जिस तरीके का पोस्ट लिख रहे हो या जिस तरीके का फोटोज डाल रहे हो या जिस तरीके का कमेंट कर रहे हो, आई एम टेलिंग यू दिस, ओके, ऑनेस्टली इट कैन हैव एन इम्पैक्ट, ओके, ऑन द एम्प्लॉयर. बिकॉज एम्प्लॉयर आपका लिंक्डइन अकाउंट अच्छा से चेक करता है, आपका एक्टिविटी चेक करता है. तो बींग टू एक्टिव इन लिंक्डइन इज नॉट रिक्वायर्ड. आपको लिंक्डइन में अच्छा अकाउंट बनाना जरूरी है, प्रोफेशनल अकाउंट. मीनिंगफुली इंगेज करिए, रेलिवेंट लोगों को फॉलो करिए, जो भी आपका काम का कंटेंट है उसको फॉलो करने का कोशिश करिए. अननेसेसरी बीइंग एन इन्फ्लुएंसर विल नॉट रियली हेल्प यू, ओके. एंड अनदर थिंग, आई थिंक दिस द मिस्टेक विच मेनी पीपल डू इवन आफ्टर गेटिंग अ जॉब. आई थिंक सो दिस मिस्टेक इज डन, दे राइट ओपन टू वर्क. आप ओपन टू वर्क लिखोगे आपका बॉस को पता चल जाएगा आप ओपन टू वर्क करके रखा है. सेकेंड मिस्टेक इज दैट आफ्टर यू गेट इन टू अ जॉब, ओके, यू स्टिल डूइंग समथिंग ऑफ अ साइड हसल बिजनेस और समथिंग लाइक दैट, दैट ऑल्सो यू मेंशन इन लिंक्डइन. अब इससे आपका बॉस को कभी ना कभी आप झमेला कर सकते हैं, आई फील. तो दोज थिंग्स यू हैव टू मेक श्योर दैट लिंक्डइन इज इट्स अ वेरी प्रोफेशनल अकाउंट, यहाँ पर आपका जो फ्यूचर, आपका प्रेजेंट बॉस, आपका पास्ट बॉस, आपका फ्यूचर का बॉस, वो लोग सब आपका अकाउंट को देखते हैं. अगर आपको जॉब करना है तो लिंक्डइन अकाउंट को प्रोफेशनल रखना बहुत जरूरी है. यू हैव टू मेक श्योर दैट पोस्ट एंड कमेंट्स एंड ऑल यू शुड बी, एंड इट्स नॉट नेसेसरी देर आपको 4 से 5 घंटा इन्वेस्ट करना है लिंक्डइन में. मेनी स्टूडेंट्स डू आस्क मी एंड दे से कि जैसे कि स्पेंडिंग टाइम ऑन लिंक्डइन इज प्रोडक्टिव. आई थिंक अननेसेसरी स्पेंडिंग टाइम लिंक्डइन में आप ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट करोगे, इट इज एज डिस्ट्रक्टिव एज इंस्टाग्राम और एनीथिंग एल्स. तो आई वुड सजेस्ट कि इसमें आप ध्यान दीजिएगा. एंड मेनी पीपल, एंड अनदर मिस्टेक दैट मेनी पीपल डू इन लिंक्डइन, ओके, दे सेंड टू मेनी कनेक्शन रिक्वेस्ट. आई थिंक सेंडिंग टू मेनी कनेक्शन रिक्वेस्ट इज ऑल्सो अ मिस्टेक. Because it can ban your account also, and spamming the connections with job referral request. Now, ये सबसे आपका LinkedIn account ban होने का डर रहता है, तो ये भी आप थोड़ा सा avoid करने का कोशिश करेगा. It's a professional platform, so you have to be very you have to understand कि आप यहाँ पर में बहुत सोच समझ के जो भी चीज करेंगे सोच समझ के करना है. यू कैन नॉट सेंड टू मेनी कनेक्शन रिक्वेस्ट, कैन नॉट स्पैम द कनेक्शंस फॉर जॉब रेफरल रिक्वेस्ट, कोई भी चीज, कॉपी पेस्ट मैसेजेस और लंबा लंबा मैसेजेस लिखना, प्लस आप पोस्ट ज्यादा करके डाल रहे हो,
आप फोटोज डाल रहे हो। तो देखिए, अगर आपको जॉब करना है, आप जॉब को सर्च करने के लिए, तो जॉब सर्च में ध्यान दीजिए। कुछ अगर कंटेंट सही मिल रहा है तो कंटेंट पढ़िए, लाइक करिए, कमेंट करना है तो मीनिंगफुली कमेंट करिए, एंड ट्राई टू बी नॉट पोस्ट एनीथिंग विच इज नॉट रेलिवेंट फॉर द लिंक्डइन। ओके, दैट इज व्हाट आई फील इज अ प्रोफेशनल प्लेटफॉर्म वेर वी हैव टू अंडरस्टैंड दिस मिस्टेक आई थिंक मेनी पीपल डू। बाय द आई हैव टेल्ड यू सो 2 or 5 mistakes वेर पीपल डू मिस्टेक। ओके, तो आई विल रिपीट दिस मिस्टेक्स। ओके, फर्स्ट मिस्टेक इज दिस फाइंड दिस वन इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट कंसल्टिंग प्राइवेट इक्विटी यू ट्राई टू गेट अप, दैट्स नॉट पॉसिबल। जनरली इट्स नॉट पॉसिबल बट मेनी पीपल विल से इट्स पॉसिबल। आई डोंट नो हाउ डिड दे गॉट जॉब और नॉट। एंड सेकेंड इज बिग मिस्टेक विच इज फोकसिंग ऑन स्पेसिफिक नीड्स रैदर देन प्रिपेयरिंग फॉर ऑल डोमेन्स। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड यू नीड टू अंडरस्टैंड। ओके, दैट यू हैव टू बी रियलिस्टिक हियर आई विल से। ओके, आपको रियलिस्टिक होना पड़ेगा कि आपका मल्टीपल अटेम्प्ट है, 6 अटेम्प्ट है, 10 अटेम्प्ट है, या आपका आर्टिकल सिर्फ अच्छा नहीं होके रखा है, तो कौन सा डोमेन में जल्दी से जॉब लगेगा वो भी बहुत जरूरी है जानना। ओके, एंड आफ्टरवर्ड्स आई से सेंडिंग सीवी टू एवरीबॉडी इज नॉट गोइंग टू हेल्प यू। ओके, यू हैव टू सेंड टू अ पर्सन हु इज रिलायबल इनफ टू फॉरवर्ड योर सीवी एंड गेट इट रेफर्ड। इसलिए दैट इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज अभी से आप प्लान आउट करोगे तभी ज्यादा बेनिफिट होगा। एंड लिंक्डइन में ज्यादा करके फायदा नहीं है, नौकरी डॉट कॉम कैन हेल्प यू आउट। नौकरी डॉट कॉम टाइप का प्लेटफॉर्म रियली हेल्प्स यू। आई थिंक नंबर फाइव आई विल से, ओके, नंबर फाइव आई विल से वॉट इज वेरी इंपॉर्टेंट विच मेनी पीपल डू। ओके, नाउ यू माइट नॉट हैव अ वेरी गुड आर्टिकलशिप एक्सपीरियंस है, मोस्ट ऑफ देम दे डोंट हैव द ग्रेटेस्ट ऑफ आर्टिकलशिप एक्सपीरियंस, एंड मे बी स्टैट ऑडिट, इंटरनल ऑडिट नहीं किया होगा, या कोई ने टैक्सेशन किया दिया। ओके, तो वन फील्ड का एक्सपीरियंस होगा, एंड दिस इज एप्लीकेबल फॉर बिग फोर आर्टिकल्स ऑल्सो, कि वो लोगों को दूसरा फील्ड का नॉलेज नहीं होता है। तब यहाँ पर में क्या है कि सीवी जो बनता है आपका, वो आप एक ही सीवी बनाता है एंड वही सीवी आप हर जगह सेंड करने का कोशिश करता है। दैट्स व्हाट यू डू, राइट? दिस कैन बी मिस्टेक बिकॉज बिग फोर में अगर आपको स्टैट ऑडिट में अगर सीवी देना है, या इंटरनल में देना है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट टैक्स एमएनए टैक्स में देना है, सीवी हैज टू बी कस्टमाइज अकॉर्डिंग टू द जॉब डिस्क्रिप्शन, और आपको दिखाना पड़ेगा यू आर सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट इन दैट सीवी। इफ इट इज एन इंडस्ट्री, तो वहां पर मैं आपको ऑलराउंडर टाइप का सीवी बनाना है। कैंपस के लिए थोड़ा ऑलराउंडर टाइप का सीवी बनेगा, तो सीवी एक बनाने से नहीं होगा। तो सीवी शुड बी ऑलवेज स्पेसिफिक टू द जॉब डिस्क्रिप्शन। ओके, तो वंस जॉब डिस्क्रिप्शन, बट मेनी पीपल मेनी जस्ट प्रिपेयर जॉब डिस्क्रिप्शन बट मेनी जस्ट प्रिपेयर बट मेनी जस्ट प्रिपेयर वन सीवी, जस्ट प्रिपेयर वन सीवी, वन रेज्यूमे, वन सीवी ओनली। ओके, दैट्स अ बिग मिस्टेक आई फील। तो दिस मिस्टेक के कारण काफी ज्यादा नुकसान वो लोग का हो जाता है। तो द मीट्स एंड दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड यू हैव टू प्रिपेयर फॉर इट ऑल्सो। नाउ इफ आर्टिकल सिप इज नॉट वेल, देन आपको ज्यादा करके जो मोस्ट ऑफ देम अगेन मेक दिस मिस्टेक, दे जस्ट स्टडी द मटीरियल लाइक टेक्निकल इंटरव्यू। ओके, एंड दे डोंट प्रिपेयर, मेनी डोंट प्रिपेयर वेल फॉर द एचआर इंटरव्यू, एचआर इंटरव्यू एंड एचआर कॉल्स, और एचआर कॉल्स विच इज अ वेरी बैड थिंग एक्चुअली, एंड दे डोंट प्रिपेयर फॉर वेल, डोंट प्रिपेयर वेल फॉर एचआर इंटरव्यू, बट ओनली प्रिपेयर फॉर दिस वन टेक्निकल इंटरव्यूज जनरली। ओके, टेक्निकल इंटरव्यू एंड दैट ऑल्सो ऑन द बेसिस ऑफ सम मटीरियल, ऑन बेसिस ऑफ सम मटीरियल रेक्टिफाई करके आ गया, तो दैट इज नॉट गोइंग टू हेल्प यू, बिकॉज एचआर इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट। एचआर के साथ हम्बल रहना पड़ता है, किस तरीके का सवाल पूछ रहा है आपको जवाब देना पड़ता है। टेल मी समथिंग अबाउट योर सेल्फ, वाई शुड बी हायर यू, हाउ मेनी अटेम्प्ट्स यू हैव, आर यू रेडी फॉर रिलोकेशन, ओके, आर यू इंटरेस्टेड इन दिस प्रोफाइल, आर यू रेडी टू फॉर इंटरव्यू इन द नेक्स्ट 2 आवर्स 3 आवर्स। तो ये सारा क्वेश्चन का आपको जवाब जानना बहुत जरूरी है। वाई डिड नॉट यू गेट द जॉब सो फार, ओके, वाई यू टुक सो मेनी अटेम्प्ट्स, व्हाट इज द रीजन फॉर द गैप इन द रेज्यूमे। ये सब क्वेश्चंस कोई पढ़ के नहीं जाता है, एंड दैट्स हाउ द मिस्टेक दे डू, दे डोंट इवन पिक अप द कॉल ऑफ द एचआर, दैट्स ऑल्सो द बिग मिस्टेक। तो एचआर का कॉल नहीं पिक अप करना टाइमली बेसिस में, तो दिस इज अ बिग मिस्टेक एंड यू टेकिंग एचआर वेरी राइटली, बिकॉज यू सीइंग लाइक एचआर इज योर फ्रेंड। ओके, व्हाट्स अ बिग मिस्टेक दैट यू आर डूइंग। एचआर के साथ आपको अच्छा बिहेव करना बहुत जरूरी है थ्रू आउट द इंटरव्यू, बिकॉज एचआर डेफिनेटली प्लेज अ बिग रोल। ठीक है, एंड एचआर को प्रॉपरली फॉलो अप करना,
मतलब आपको पोलाइट रहना, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इवन इन टेक्निकल इंटरव्यू में आपको मटेरियल पढ़ना है, पर मटेरियल में क्रॉस क्वेश्चन पूछा जाएगा, उसके लिए भी पढ़ना पड़ेगा। और आंसर जो लिखा रहता है, आंसर एग्जैक्टली मत बोलिए। मोस्टली क्या करता है, जो भी मटेरियल मिल गया, एग्जैक्टली जो आंसर लिखा रहता है वही बोल के आ जाता है। आप सोचिए वो आंसर कितना लोग वही आंसर बोलेगा, राइट? हाँ, तो आंसर्स हमेशा थोड़ा सा खुद का भी एनालाइज करिए। योर आंसर शुड बी योर ओन एनालिसिस। तो आंसर शुड नॉट बी कॉपी पेस्ट। आई विल से द आंसर शुड नॉट बी अ कॉपी पेस्ट ऑफ सम मटेरियल विच माई और एनी वन, बट शुड बी योर ओन एनालिसिस एज वेल। आपको खुद अपना भी थोड़ा एनालाइज करके आंसर को बोलना है, क्रॉस क्वेश्चनिंग के लिए रेडी रहना है। दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आई फील। एंड अपना क्लाइंट डिटेल्स आर वेरी इंपॉर्टेंट। जो क्लाइंट का डिटेल्स होता है, टर्न ओवर, ये सब के बारे में कोई भी ध्यान नहीं देता है। जो टर्न ओवर वगैरह होता है, फ्रॉड स्ट्रगल स्टोरी, अचीवमेंट स्टोरी, यहाँ पर मैं काफी लोगों को दिक्कत आ जाता है, बिकॉज दे आस्क यू ऑन डिटेल्स अबाउट योर आर्टिकल्स व्हाट यू हैव डन। ये भी एक प्रॉब्लम ज्यादा करके होता है, दे डोंट प्रिपेयर फॉर दिस एरियाज, दे डोंट प्रिपेयर फॉर एचआर इंटरव्यू, एंड जस्ट प्रिपेयर फॉर टेक्निकल इंटरव्यू विल नॉट रियली हेल्प। तो अपार्ट फ्रॉम दिस देयर मोर मेनी थिंग्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, लाइक एप्टीट्यूड टेस्ट होता है, देन वर्जन टेस्ट होता है, एंड सो मेनी टेस्ट आर देयर, इसके लिए प्रिपेयर नहीं रहता है। देन दिस इज अनदर वेरी इंपॉर्टेंट, नंबर 5। ओके, नाउ सिक्स, नंबर 6 आई विल टेल यू, दिस इज नोबडी विल टेल यू। ओके, ना जी डी इज ओनली रेलिवेंट, जी डी दिस ग्रुप डिस्कशन इज मोस्टली रेलिवेंट इफ सीन, ओके, फॉर रैंक होल्डर और फर्स्ट अटेम्प्ट और सेकेंड अटेम्प्ट, मैक्स टू मैक्स सेकेंड अटेम्प्ट जिसका होता है उसके लिए, सेकेंड अटेम्प्ट सी ए के लिए ज्यादा करके रेलिवेंट होता है। बिकॉज जनरली कंपनीज कौन सा जी डी लेता है वो आपको जानना जरूरी है। वेदांता लेता है जी डी, एंड आई थिंक सो आई ओ सी एल जनरली देता है। फॉर आई ओ सी एल के लिए आपका डेफिनेटली मल्टीपल अटेम्प्ट हो सकता है, आपका कुछ रिजर्वेशन केस है, तो बट आपको कंपनी समझना पड़ेगा कि ज्यादा करके मल्टीपल अटेम्प्ट का केस में होता है, बट दे आर नॉट जनरल कैटेगरी, ये भी आपको समझना पड़ेगा। तो ये लोग जनरल कैटेगरी का नहीं होता है, तो ये लोग का केस में ये लोग के लिए थोड़ा सा आपका आई ओ सी एल, बट मोस्ट ऑफ द केसेस वेदांता और आई टी सी आपका फर्स्ट सेकेंड अटेम्प्ट वाला के लिए जी डी रेलिवेंट होता है। जी डी सबके लिए रेलिवेंट नहीं होता, पर सब जन बिग फोर में जी डी होता नहीं है, जनरली नहीं होता है, तो ये भी आपको समझना पड़ेगा कि जी डी में ज्यादा टाइम बर्बाद नहीं किया जाए, ठीक है? पर आप सब कुछ ही करवा देते हैं लोग, तो वो भी एक बहुत बड़ा गलती है। आपको समझना पड़ेगा कि आपका अटेम्प्ट कितना है फिर, क्योंकि आपका अगर सारा टाइम अगर इसमें चला जाएगा तो प्रॉब्लम है। अगेन जी डी में मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है करेंट अफेयर्स। ओके, तो ये करंट अफेयर्स के, अगर आपका जीडी आपको लग रहा है आपका फर्स्ट सेकंड अटेम्प्ट है, आप अगर ये सब कंपनी आपका आने वाला है, तो जीडी में करंट अफेयर सबसे इंपॉर्टेंट होता है, तो उसके ऊपर में आप ध्यान दीजिए कि इसके ऊपर में क्वेश्चन आ सकते हैं। तो जो भी अभी लेटेस्ट चल रहा है मार्केट में, यू शुड बी नोइंग इट। ओके, नंबर 7, आई थिंक सो रिलाइंग ओनली ऑन द कैंपस, ओनली ऑन कैंपस इज अ बिग मिस्टेक अगेन, बिकॉज आप कैंपस के ऊपर रिलाई नहीं कर सकते हो। रिलाइंग ओनली ऑन द कैंपस विल बी रियली, इट कैन बी ए डिस्ट्रक्टिव, तो यू हैव टू फोकस ऑन ऑफ कैंपस इंटरव्यूज। ऑफ कैंपस में बहुत जरूरी है, अच्छा अच्छा कंपनीज आता है, यू नीड टू अप्लाई वेरी वेल। आपको पता होना चाहिए कहाँ पर आपका जनरली सीवी शॉर्टलिस्ट हो सकता है, एक फास्ट करियर बोल के है, उधर आप अपना डेफिनेटली सीवी डालिए। फास्ट करियर्स बोल के यू कैन अपलोड सीवी, naukri.com, यहाँ पर आप सीवी डालिए, तो यहाँ पर फायदा होगा आपको, राइट? ये चीज है। देन आप है ना कोई बिग फोर का ड्यूशन ट्राई होगी कि बिग फोर में कोई सीनियर मैनेजर हो, या कोई अगर आप सीनियर मैनेजर या डायरेक्टर लेवल से कोई अगर सीवी रेफर करवा सकते हो, तो दिस इज गुड। ओके, डायरेक्टर सीवी रेफर करवा सकते हो, तो इट कैन हैव अ सीवी रेफर, इट इज गोइंग टू रियली हेल्प यू। या आपको इंडस्ट्री में किसी को जानते हो, इंडस्ट्री में कोई को जानते हो, राइट? दैट्स ऑल्सो गोइंग टू हेल्प यू। नंबर 8, ओके, वेरी इंपॉर्टेंट, ओके, मेनी पीपल डोंट नो, बट मोस्ट ऑफ द इंडस्ट्रीज प्रिफर फर्स्ट एंड सेकेंड अटेम्प्ट। मोस्ट ऑफ द इंडस्ट्री, मोस्ट इंडस्ट्रीज जो होता है, मोस्ट इंडस्ट्रीज लाइक आई थिंक सो, लाइक आई विल टेल यू, ओके, लाइक विप्रो और इन्फोसिस, आई थिंक सो इवन रिलायंस, ओके, आप जो भी इंडस्ट्रीज देख रहे हो, तो मोस्ट ऑफ द इंडस्ट्रीज, अगर वेदांता का भी मैं बात कर लूँ, ओके, तो और आई टी सी, वेदांता और आई टी सी जो पैकेज देते हैं, दे प्रेफर होम, दे प्रेफर
फर्स्ट 2-3 अटेम्प्ट मैक्सिमम, ठीक है, मोस्ट ऑफ द केसेस में यही होता है, पर जो मल्टीपल अटेम्प्ट है वो भी इंडस्ट्री के लिए एस्पायर करना चाहता है, बट मल्टीपल अटेम्प्ट वाला जो होता है दे प्रिपेयर फॉर इंडस्ट्री इंटरव्यू, प्रिपेयर फॉर इंडस्ट्री इंटरव्यू, और क्या करते हैं सबसे ज़्यादा इंटरव्यू, और दे आर लुकिंग फॉर इंडस्ट्री इंटरव्यू. और ये क्यों हो रहा है, बिकॉज कोई बताने वाला नहीं है सब चीज़, मोस्ट ऑफ देम दे डोंट से दिस, आपका टाइम वेस्ट हो रहा है. अगेन आपको पता होना पड़ेगा एज अ जॉब सीकर, आपको अटेम्प्ट देख के, आपका आर्टिकल देख के पता होना पड़ेगा कि आपका जॉब एक्चुअली लगेगा कहाँ पर में, तो ये भी आपको पता नहीं होता है. नंबर 9, ओके, नंबर 9 आई फील, ओके, मल्टीपल अटेम्प्ट, नंबर 9 मिस्टेक, ओके, द मल्टीपल अटेम्प्ट जो होता है, या जिसका लो एक्सपोजर आर्टिकलशिप जो स्टूडेंट्स होता है, ओके, ना दे फील, ओके, नाउ दे फील दैट बिग फोर विल नॉट हायर देम, बिग फोर और टॉप 10 सीए फर्म माइट नॉट हायर देम, माइट नॉट हायर देम, दैट दिस इज अ बिग मिस्टेक, माइट नॉट हायर देम, बट आई हैव सीन, ओके, बट आई हैव सीन दैट मल्टीपल अटेम्प्ट कैन बी प्लेस्ड इन दिस कंपनीज, ठीक है, तो ये भी एक मिसकंसेप्शन है, डेफिनेटली देर विल बी कॉम्पिटिशन, कैन बी प्लेस एक्सेप्ट, पर यू हैव टू वर्क वेरी हार्ड, जनरली डिलॉइट USI और कंपनी जो आता है जैसे डिलॉइट USI हो गया, यू कैन गेट इन टू दिस, डिलॉइट USI हो गया, फिर प्रोटिविटी हो गया, प्रोटिविटी, तो ये सब कंपनीज है आपका, PwC, AGC, समटाइम्स आपका 1 से 6 अटेम्प्ट में भी आपको डेफिनेटली शॉर्टलिस्ट कर सकता है, तो देर इज इवन बी फॉर इंडिया जो भी है, तो इवन इफ यू हैव मल्टीपल अटेम्प्ट, अब वो मैं बता नहीं सकता हूँ, बट डेफिनेटली यू कैन बी प्लेस बाई ट्रिक्स ऑफर में, तो ये सारा पॉइंट्स था, तो आपको पता होना चाहिए कि आपका जॉब कहाँ पर लग सकता है और कहाँ पर जॉब नहीं लग सकता है. अब आपको पता जब तक नहीं होगा आपका जॉब कहाँ पर लग सकता है और आप सब चीज पढ़ने का कोशिश करेंगे तो आप गलती करोगे, तो आप मेक श्योर करिए कि आपका, पहले बात तो देखिए आपका अटेम्प्ट कितना है. माई सजेशन ऑलवेज ये रहता है कि आप पहले पता लगाइए कि आपका अटेम्प्ट कितना है, आपका आर्टिकलशिप कैसा है, उसके बाद आप टारगेट करिए सही से कि आपको कहाँ पर में जॉब लगेगा, तो ये मेंटर को लीजिए, जरूरी नहीं है मुझे, अगर आप हमको पसंद किए तो मेरे को ले लीजिए, या किसी को जिसको नॉलेज हो, जिसका ओवरऑल नॉलेज अच्छा हो उसको लीजिए, ये नहीं उसको लीजिए खाली जिसका डायरेक्ट टैक्स का नॉलेज हो या इनडायरेक्ट टैक्स का नॉलेज हो, तब आपको फायदा इतना नहीं होगा, ऐसा मेंटर को पकड़िए या जिसको लीजिए जिसको नॉलेज हो सारा डोमेन का, जो आपको प्रैक्टिकली बता सके कि आपका 6 अटेम्प्ट है तो आपका जॉब यहाँ पर में लगने का पॉसिबिलिटी बनता है, ये कंपनी के लिए पढ़िए, रैदर देन सब कंपनी के बारे में पढ़ के फायदा नहीं है आपको, गॉट माय पॉइंट ना, इफ यू आर अ 6 अटेम्प्ट स्टूडेंट एंड यू आर प्रिपेयरिंग फॉर वेदांता GD और ITC GD, दिस इज अ वेस्टेज ऑफ टाइम, राइट, और यू आर प्रिपेयरिंग फॉर इन्वेस्टमेंट बैंकिंग और FDD और मैनेजमेंट कंसल्टिंग एंड यू आर लर्निंग अ लॉट ऑफ थिंग्स देयर, इट इज व्हाट इज द बेनिफिट, आपको अल्टीमेटली आपने CA किया है या कर रहे हो या बनोगे तो क्यों बन रहे हो, आई थिंक सो, टू अर्न मनी, राइट, डेफिनेटली नॉलेज इज इम्पॉर्टेंट, बट गेटिंग रेलिवेंट नॉलेज इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज अल्टीमेटली क्या है कि आपको याद भी रखना है, खाली नॉलेज लेने से नहीं होगा, राइट, यू हैव टू रिमेम्बर थिंग्स, राइट, कि आपको सही चीज याद रखना है कि आप इंटरव्यू में प्रोड्यूस कर सको, यू कैन नॉट से दैट आई डोंट रिमेम्बर दिस मोस्ट ऑफ द टाइम्स, राइट, यू कैन नॉट से दैट आई स्टडीड दिस बट आई एम नॉट एबल टू रिकॉल राइट नाउ, हाउ मेनी टाइम्स यू विल से, एक दो बार बोल दोगे ठीक है, 3 बार बोल दोगे फिर आपको नहीं लेगा, जिसने ज्यादा आंसर देगा वहां पर प्रेजेंटेबल, दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डियर, तो इसलिए मेरे को लगता है कि आपको भोजन को लगता है बहुत कुछ पढ़ना है, पढ़ना तो है बट आप अपना टाइम को वेस्ट करोगे ऐसा अच्छा चीज में जो आपको जरूरत नहीं है, जैसे आप अगर टाइम वेस्ट करोगे लिंक्डइन में ज्यादा करके और अपना पढ़ाई में ध्यान नहीं दोगे, अगर आपका आर्टिकल सिर्फ अगर सही नहीं है, अनदर मिस्टेक आई फील, देखिए आपका आर्टिकल सिर्फ अगर अच्छा नहीं है तो मास्टर क्लास लेना कोई जरूरत नहीं है, तो वो स्टूडेंट को लगता है कि मास्टर क्लास से आपको मतलब फायदा होगा, पर आई थिंक सो, मास्टर क्लास इज नॉट नेसेसरी, दिस इज ऑल्सो बिग मिस्टेक दैट पीपल डू, दैट आई फील पर्सनली, ओके, दैट यू डोंट, दिस इज माई, दे कैन बी क्वेश्चन ऑन दिस, ओके, बट आई ऑलवेज फील, ओके, नंबर 10 पॉइंट, देखिए नंबर 10 पॉइंट इज दैट आई फील, ओके, मास्टर क्लास इज नॉट नेसेसरीली नीडेड, मास्टर क्लास जो बोलते हैं कि इफ यू मास्टर क्लास
not necessarily needed, not necessarily needed for the practical knowledge, for clearing interviews at least, for the clearing interview purpose in a specific domain, स्पेसिफिक डोमेन आई फील कि आपको मास्टर क्लास क्लियर इंटरव्यू में काम नहीं आएगा, काम करने के लिए काम आएगा। मान के चलिए आपका ट्रांसफर प्राइसिंग में जॉब लग जाता है तो उसके बाद तो उसमें काम करने के लिए आपको ट्रांसफर मास्टर क्लास काम आ सकता है टू अ सर्टेन एक्सटेंट, बट मास्टर क्लास इज नॉट नेसेसरीली नीडेड फॉर क्लियरिंग इंटरव्यूज। फॉर क्लियरिंग इंटरव्यू इन अ स्पेसिफिक डोमेन, फॉर क्लियरिंग इंटरव्यू मेरे को क्या लगता है सबसे जरूरी क्या है इन अ डोमेन, और कोई भी डोमेन जो होता है, यू नीड टू वर्क, यू नीड टू प्रिपेयर द रेलिवेंट क्वेश्चन आंसर्स, राइट? रेलिवेंट क्वेश्चन आंसर्स आपको प्रिपेयर करना जरूरी है, मेरे को जो समझ में आया। सेकेंड थिंग, स्टोरी टेलिंग स्किल होना पड़ेगा, ये तो कोई बताते ही नहीं है, स्टोरी टेलिंग स्किल चाहिए, क्लाइंट डिटेल्स, ये सब चीज थोड़ा सा आपको होना पड़ेगा ऊपर में। और फिर कॉमन सेंस तो चाहिए चाहिए, हर जगह कॉमन सेंस बिना होता नहीं, ये सब आप इंटरव्यू देके आता है। एटीट्यूड चेक करता है आपका, बॉडी लैंग्वेज वो सब चेक करेगा, कम्युनिकेशन स्किल प्रैक्टिस, तो ये सारा चीज ज्यादा जरूरी है कि आप कम्युनिकेशन स्किल कैसे कर रहे हो, ठीक है? कम्युनिकेशन स्किल्स एंड दैट इज व्हाट इज नीडेड। और आप इसके लिए जो होता है ना, आप रिपोर्ट्स पढ़िए, जो भी इंटरनल ऑडिट, स्टैट ऑडिट, डायरेक्ट इनडायरेक्ट टैक्स जो रिपोर्ट्स होता है, मे बी आपने आर्टिकलशिप में काम नहीं किया हो, पर हो सकता है कोई दूसरा आर्टिकलशिप फॉर्म में कोई इंसान काम किया हो, तो उसे आप गैदर कर सकता है नॉलेज, और उसे रिपोर्ट्स कलेक्ट कर सकता है, पढ़ सकता है, तो उससे भी आपको काफी नॉलेज मिल जाएगा। तो मास्टर क्लास इज नॉट नेसेसरीली नीडेड, क्योंकि क्या होगा, मान के चलिए जस्ट इमेजिन, ओके, यू हैव इंटरव्यू इन द अपकमिंग 2 और 3 डेज, मास्टर क्लास 10 to 20 आवर्स का होगा, इट्स नॉट नेसेसरीली नीडेड, बिकॉज इंटरव्यू में तो आपका क्वेश्चन आंसर पूछेगा थोड़ी ना डीप जाके पूछेगा, एक दो क्वेश्चन होगा जो डीप जाके पूछेगा, क्या जरूरत है कि उससे ही आएगा। तो दैट इज ऑल्सो आई फील कि मास्टर क्लास नॉट नेसेसरीली नीडेड। तो आई थिंक आई हैव कवर्ड अ लॉट ऑफ पॉइंट्स, आप ये मेरा एक बार के लिए कॉन्टेंट फिर से देख लीजिएगा, इसमें मैंने काफी कवर कर दिया है। एंड अगर आपको मेरा कॉन्टेंट अच्छा लगा तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करिए, एंड यू कैन ज्वाइन आवर GS प्राइम प्रोग्राम इफ यू रियली फील दैट इज वर्थ, बिकॉज यहाँ पर मैं आपको 1-to-1 मेंटरशिप मिलेगा, जो कि वो जरूरत है। अगर आपका मॉक इंटरव्यू है तो हम लोग मॉक इंटरव्यू कराएंगे, यू कैन टेक माय फुल कोर्स एंड आल्सो यू कैन टेक आउट हियर आल्सो, आप नंबर में नोटिस करिए वहां पर में, बिकॉज देखिए कंटेंट अगर आपको सही नहीं मिलेगा फिर आपको वही दिक्कत आएगा मोस्ट ऑफ द टाइम्स यहाँ पर भी जाके। और आई हैव द हाईएस्ट नंबर, और यहाँ पर मैं आपको कोर्स सक्सेस स्टोरीज भी देख सकते हैं, वी हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ सक्सेस स्टोरीज, और मैं लोगों का जॉब लगा है डिफरेंट टाइप्स ऑफ अनदर एरिया, आई थिंक सो दुबई में जॉब सबसे ज्यादा लगता है लोगों का, तो इसमें भी ध्यान नहीं देता है। सो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स का जॉब आज के डेट में दुबई बारेन में बहुत ज्यादा लगने का चांसेस है, वो जो इंडियन मार्केट में ध्यान देता है, पर अगर आपको है कि आपको पेरेंट्स अलाउ कर रहे हैं तो प्लीज ट्राई टू गेट इन टू दुबई बारेन ऑल्सो, जहाँ पर काफी नॉलेजेबल आपको मिल सकता है, अच्छा खासा जॉब मिल सकता है। आई होप आई एम एबल टू कवर लॉट ऑफ द टॉपिक्स, एंड इन केस आपके पास फिर भी कोई डाउट्स होता है तो यू कैन राइट इन द कमेंट सेक्शन, यू कैन व्हाट्सएप मी, जॉब डिस्क्रिप्शन आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। माई स्ट्रॉन्ग सजेशन इज दैट, ओके, आपका 20 डेज मे बी आफ्टर आपका रिजल्ट है, अभी से आपको प्रिपेयर होना बहुत जरूरी है, आपको पता होना जरूरी है कि आपको एग्जैक्टली जॉब कहाँ पर मिल सकता है और उसके हिसाब से पढ़ना जरूरी है। साथ ही साथ आई ऑलवेज फील कि आपका लॉन्ग टर्म विजन होना बहुत जरूरी है, नेक्स्ट 5 to 10 ईयर्स आपको क्या करना है, आपको प्रैक्टिस करना है, आपको बिजनेस करना है, आपको इन्फ्लुएंसर बनना है, या आपका कोई कुछ हॉबी है, या आपको टीचिंग में जाना है, कोचिंग में जाना है, ये सब भी आपको क्लैरिटी होना बहुत जरूरी है कि आपको करना क्या है एग्जैक्टली। अगर ये सब के बारे में भी आपको अगर किसी का राय मशवरा चाहिए जिसको ऑलरेडी बहुत साल का एक्सपीरियंस है जिसने किया है, तो डेफिनेटली यू कैन कनेक्ट विथ मी ऑल्सो, बिकॉज इसमें भी बहुत जरूरी है कि जरूरी नहीं कि आपको जॉब ही करना है हर CA को, या आपको जॉब स्टार्टिंग में 1-2 साल करना है, पर साथ ही साथ आपको कुछ और भी करना है जो आपको पता नहीं चल रहा है, मे भी आपके पास प्लान है। मैंने काफी CA से बात की है, फर्स्ट सेकेंड अटेम्प्ट को, वो लोग अपना कोई बिजनेस कर रहा है, कोई स्टार्टअप कर रहा है, कुछ ना कुछ कर रहा है, तो दे हैव वेरी क्रिएटिव माइंड्स, आई हैव सीन, ओके, दे आर डूइंग सम साइड हसल बिजनेस, तो दे आर डूइंग वेरी, तो आप मेरे से डिस्कस कर सकते हो, हैव मोस्ट वेलकम। अगर आपका कोई अगर आपके पास कोई प्लान है, आप कुछ क्रिएटिविटी के सोच रहे हैं, तो भोजन क्या होता है आपका क्रिएटिविटी को किल कर देता है, नहीं इसमें कोई स्कोप नहीं है, वो नहीं है, यू कैन डिस्कस विथ मी, आई एम नॉट हैव एनी प्रॉब्लम। अगर आपके पास कोई लग रहा है कि मेरे को कुछ CA बनने का, ये भी कुछ करने का मन है, या आप ऑलरेडी CA बन चुका है और जॉब जॉब में आपको मजा नहीं आ रहा है, हो सकता है, तो डेफिनेटली आपको कुछ बिजनेस करने का मन है, यू नीड समबडी टू गाइड यू, ओके,
आई विल डेफिनेटली ट्राई टू हेल्प यू एज मच एज पॉसिबल ओके इन दिस एरिया एज वेल, कि कुछ सजेशन दे सकूँ आपको जिससे आपका हेल्प हो सके, या मैं आपको बता सकूँ ये स्कोप है कि नहीं है फ्रॉम माई एक्सपीरियंस. ओके इफ यू फील दैट आई एम गुड इनफ टू गाइड यू, ओके थैंक यू सो मच एंड ऑल द बेस्ट फॉर योर रिजल्ट. और आपको अगर टेंशन हो रहा है रिजल्ट को लेके भी, तो इसके लिए भी आप व्हाट्सअप कर सकते हो, ठीक है. और मोस्ट आई थिंक सो वन मोर थिंग आई हैव टू से दैट आई टॉक टू सो मेनी चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, सी ए फाइनलिस्ट ऑल्सो. तो वो सी ए फाइनलिस्ट का दो ग्रुप में से एक ग्रुप होके रखा है, एक ग्रुप नहीं हो रहा है, वो जन का दोनों ग्रुप नहीं हो रहा है, फिर भी दो लोग एग्जाम्स देते जा रहे हैं. तो मैं यही बोलूंगा. और मेरे को भोजन ये भी पूछता है कि सीए के साथ कोई और भी कोर्स करे, सीएफए एसीसीए ये सब चीज. तो मोस्ट ऑफ द टाइम्स आई फील कि सीए इज आपको दरकार नहीं होता है कि दूसरा कोर्स किया जाए जस्ट फॉर द पर्पज ऑफ गेटिंग अ जॉब, ठीक है. तो मोस्ट ऑफ द केसेस में तो यही होता है, और फिर भी इस तरीका का डाउट्स काफी मेरे पास आता है. तो आई विल बी एबल टू गाइड यू इन दिस ऑल्सो. तो आपको अगर लगे कि आपका सी ए क्लियर नहीं हो रहा है तो मेरे को सी ए ड्रॉप करके कोई दूसरा कोर्स करना चाहिए, तो इसके लिए भी आप मेरे से आप कनेक्ट हो सकते हो. एंड आई एम टेलिंग यू इफ आई एम गाइडिंग यू, आई विल गाइड यू इन सच अ वे दैट आई डोंट हैव एनी वेस्टेड इंटरेस्ट. अगर वेस्टेड इंटरेस्ट भी होगा तो आई एम वेरी ऑनेस्ट विथ यू, आई विल टेल यू अबाउट दैट कि दिस कैन बी माई वेस्टेड इंटरेस्ट और दैट. बट आई विल ऑलवेज ट्राई टू गाइड समबडी, कि जैसे अगर मैं खुद को गाइड करता, मैं अगर वो सिचुएशन में होता तो आपका सिचुएशन देखिए व्हाट विल बी द बेस्ट सजेशन आई फील आई विल ट्राई टू गिव यू, सीइंग योर सजेशन प्रॉपरली, सीइंग योर सिचुएशन प्रॉपरली, आपका रिक्वायरमेंट क्या है फैमिली का ये वो देख के, तो आई विल ट्राई माई बेस्ट टू गाइड यू. ओके थैंक यू सो मच. आई थिंक आई विल कीप द वीडियो टिल दियर, एंड इफ यू गॉट द सम वैल्यू एडिशन फ्रॉम दिस कंटेंट, जस्ट शेयर दिस वीडियो टू टेलीग्राम और व्हाट्सएप और टू योर फ्रेंड्स, बिकॉज इट कैन हेल्प अ लॉट ऑफ पीपल टू क्लियर डाउट्स. थैंक यू सो मच.